हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। ये मैंने आज अमेज़ॉन से हैंड ग्लव्स मंगवाए हैं। ये काफ़ी अच्छे विंटर पर्पज़ से हैं स्पेशली। तो आइए हम इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अमेज़ॉन से मंगवाए हैं, काफ़ी अच्छे हैं। ये जो हैंड ग्लव्स हैं ये पीवीसी इसका मटेरियल है, स्पेशली विंटर पर्पज़ से ये हैं। ये देखिए, अगर आप इसको अंदर देखेंगे तो इसके अंदर मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, हल्की सी फोम लगी हुई है। ये गर्म भी रखेगी हाथों को, क्योंकि ये स्पेशली विंटर पर्पज़ से ही डिज़ाइन किए गए हैं। इसको आप तो वॉशिंग के लिए भी कर सकते हैं, बर्तन धोने के लिए, गार्डनिंग के लिए भी कर सकते हैं। प्लस इसमें लास्ट में इसमें इलास्टिक दी हुई है हल्की सी, जो कि एकदम टाइट हो जाएगा आपके हाथ में और खिसकेगा भी नहीं। ये काफ़ी अच्छे हैं। इसका जो फैब्रिक है, मटेरियल है, वो भी बहुत अच्छा है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपके हाथ अच्छे रहें जाड़ों में भी, तो आप इसको ज़रूर मंगवाइए ऑनलाइन। ये मैंने लार्ज मंगवाया है, इसमें कई सारे साइज़ भी हैं और फ्री साइज़ भी आता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कौन सा मंगवाते हैं। प्लस ये डिश वॉशिंग के लिए सबसे अच्छा है। जैसे विंटर में पानी काफ़ी ठंडा आता है, तो आप इसको आराम से पहन के बर्तन धो सकते हैं। तो इसको अगर आपको मंगवाना, तो मैंने नीचे दी हुई लिंक है, उसको आप ज़रूर क्लिक करें और ये आज ही ऑर्डर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।